हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है मानसो और आप देख रहे हैं अनबॉक्सिंग किंग। आज हम बात करेंगे बोट की एक नई स्मार्ट वॉच की एनिग्मा। एनिग्मा पता नहीं क्या बोलोगे, इनिग्मा या कुछ अजीब सा नाम रखा है इन्होंने। वैसे पहले जो निकाली थी बोट स्ट्रॉन्ग वो भी बड़ी अच्छी थी, उसमें आपने बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स दिया, पर मैंने जब घड़ी लेने का मिली नहीं। उसको छोड़ो, वो वाली बातें कल की वैसे वीडियो में मैंने आपको बता दिया था। पर आज हम बात करेंगे इसकी नई घड़ी की कैसी है। पहले हम वो बात करते हैं कब आएगी, क्या प्राइस होगी, वो सारे आपकी कंफ्यूजन दूर करते हैं। वीडियो के लास्ट में बने रहना, पूरा देखना। तो फटाफट हम बात करते हैं घड़ी की। तो गाइस इसके अंदर इस बार मिलेगा ब्लड ऑक्सीजन लेवल मॉनिटरिंग जैसे बोट स्ट्रॉन्ग में था, और हार्ट रेट मॉनिटर। तो ये दो फीचर आपको मिल रहे हैं हेल्थ के लिए, तो ये एक अच्छी बात है। इस बार बीपी का नहीं दिया हुआ इसके अंदर, हार्ट रेट मॉनिटर और ब्लड ऑक्सीजन लेवल मिलेगा, तो ये थोड़ा दुख हुआ। बाकी इसके अंदर आपको मिलेगा 1.54 इंच का डिस्प्ले, बड़ा कर दिया डिस्प्ले 1.54। इस बार है ना बेजल्स नहीं दिए इन्होंने, पिछली बार इतने मोटे मोटे बेजल्स दे दिए थे जिसकी वजह से डिस्प्ले छोटा हो गया था। इस बार बेजल्स कम दिए, मतलब H2H डिस्प्ले दिया, बड़ा बड़ा, छोटे छोटे एकदम दिए बेजल्स। तो एक अच्छी चीज लगी मेरे को, फुल टच स्क्रीन डिस्प्ले है। बाकी बात करते हैं स्मार्ट जेस्चर कंट्रोल आपको देखने को मिलेगा इसमें। जैसे आप रेज योर हैंड तो आपकी वॉच वेक हो जाएगी, और ऐसे हाथ हिलाओ तो आपकी घड़ी का वो फोटो खिंच जाएगी। और बाकी बात करते हैं हम इसके अंदर वॉच फेस ही चेंज हो जाएगी, आप सेट कर लेना बाकी ऐप से। इसके अंदर ऐसे अलग अलग फीचर्स मिलते हैं। और आपके अंदर ब्राइटनेस कंट्रोल के लिए आपको क्लिक करना पड़ेगा होम स्क्रीन में देर तक। थोड़ी देर क्लिक करो, आपकी ब्राइटनेस बढ़ जाएगी। जैसे आप धूप में खड़े हो ऐसे क्लिक करोगे तो आपकी ब्राइटनेस बढ़ जाएगी होम स्क्रीन में। तो ठीक है गाइस, घड़ी अच्छी है, तो अभी तक बढ़िया लग रही है। और लाइव वेदर फोरकास्ट इसके अंदर आपको देखने को मिलता है, जो एक अच्छा फीचर है। और म्यूजिक कंट्रोल भी है इस बार क्या पिछली बार भी था। वेदर फोरकास्ट एक नया फीचर डाला इन्होंने, बोट की स्ट्रॉन्ग में नहीं था। इस बार अच्छा लगा मेरे को देख के, वेदर फोरकास्ट कुछ नया सा है। और गाइडेड मेडिटेटिव ब्रीथिंग आपको देखने को मिलती है। और 8 तरह के स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं, रनिंग, क्लाइंबिंग और वॉकिंग, राइडिंग और बास्केटबॉल, फुटबॉल, बैडमिंटन, टेबल टेनिस। ये आपको 8 तरह के देखने को मिलते हैं स्पोर्ट्स मोड। तो आपकी मतलब गेम के लिए बढ़िया हो जाएगा। रनिंग करो, वॉकिंग करो, सब आएगा इस घड़ी के अंदर, ट्रैक करेगी। और बात करते हैं इसके अंदर आपको अगले फीचर की, तो वो आ रहा है 3 ATM वाटर रेजिस्टेंट टेक्नोलॉजी। पिछली बार 5 टेक्नोलॉजी थी ATM, इस बार कम कर दिया, इस बार 3 कर दिया, पिछली बार 5 थी। तो ये थोड़ा दुख सा लगा मेरे को, बस थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट के साथ आई है, थोड़ी चीजें कम कर दी, ऐसे ऊपर नीचे करके ऐसा करा है इन्होंने। और इसके अंदर आपको इको मोड मिलता है जो आपकी बैटरी बचाता है। सोते समय ये इको मोड नहीं चलता, शायद से इन्होंने ऐसा कुछ मेंशन करा हुआ है। बाकी अच्छी घड़ी है। और लास्ट में हम बात करते हैं तो मैसेज नोटिफिकेशन, कॉल आ रहा है किसी का, उसको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, उठा नहीं पाओगे, नोटिफिकेशन आएगा इसमें बस। और जैसे मैसेज आया, फेसबुक से आया, इंस्टा यहाँ से आया, आपको घड़ी के अंदर आपको पता चल जाएगा कुछ इंपॉर्टेंट हुआ तो। बाकी ये घड़ी तो बड़ी अच्छी लगी मेरे को। बाकी इसमें आपको पिछली बार से ना थोड़ी सी इंप्रूवमेंट देखने को मिलती है, कुछ चीजें कम कर दी, कुछ ज्यादा कर दी। तो उस हिसाब से मेरे को लग रहा है आसपास ही प्राइस होगी 2000 के। वैसे भी जो स्ट्रॉन्ग है उसकी प्राइस थोड़ी सी बढ़ा दी इन्होंने, तो मेरे को लग रहा है 2000 रखेगी। स्टार्टिंग में 2000 दिखा देगी, और वो एक 2500 में होगी, एक 2000 में, ऐसे 2 रेंज में ये घड़ी दिखाना चाहते हैं मेरे हिसाब से। तो बस ये आ जाएगी अमेजोन में कुछ दिनों में, 5-6 दिनों में रिवील कर देगी। ज्यादा बड़ा नहीं करते ये, 5-6 दिनों में रिवील कर देगी। तो अच्छी घड़ी है, स्टॉक रखे इस बार। पहले बोट स्ट्रॉन्ग की तीसरी सेल है, उसमें घड़ी निकाल रहे, पता नहीं क्या करते हैं। अभी उसका स्टॉक आया नहीं, इसका निकालने के लगा हुआ है, 1 महीना हो गया, मिलती नहीं है, इनके पीछे पड़ गए लोग। तो थोड़ा ठीक है, स्टॉक ज्यादा दे। बाकी घड़ी ठीक है, इसके अंदर आपको स्ट्रैप मिलता है ग्रे कलर का और ब्लैक कलर का, और आप बोर्ड की साइड से जाके ले सकते हो और भी स्ट्रैप। तो बस इसी के साथ हम वीडियो खत्म करते हैं। आपको कैसी लगी नीचे कमेंट में बताना, और लाइक भी दबा के जाना। पिछली बार ने डिसलाइक दबा दिया था, आपने लाइक दबाओ, नीचे जाके लाइक बटन है, आप गलती से इधर चले जाते हो। तो नीचे सब्सक्राइब और लाइक बटन दबा के जाना। तो बाय बाय, मिलते हैं किसी नई वीडियो में।